So you have selected 10 years warranty, right? Correct. Yeah, this is the filament. डार्लिंग एकदम पीपीएफ करके रेडी है फूल। हाँ, गुड आफ्टरनून एवरीवन एंड वेलकम बैक टू अपडेट ट्रैवल। तो फाइनली हम आ गए पीपीएफ के वहाँ पे। लास्ट ब्लॉग में आप लोगों को बताया था कि हम आ रहे हैं पीपीएफ करवाने। करेक्ट। ठीक है, तो चलो अंदर चलते हैं, फिर देखते हैं कैसे क्या रहता है। अगर सब सही रहता है तो आज ही हम गाड़ी लेके चले जाएंगे। ये। तो ये है टर्बो कार केयर, ये है HSR में। डिटेल्स एड्रेस एंड ऑल हम दे देंगे अगर सब कुछ सही रहता है तो। तो चलो फिलहाल अंदर चलते हैं एंड बात करते हैं। So you told that on Saturday you need to vehicle, right? Saturday evening. So you have selected 10 years warranty, right? Correct. Yeah, this is the film. This is the film, 10 years warranty. Okay. So as I've explained to you, in this hydrophobic, more ultra gloss, hydrophobic will be there. Mm-hmm. Okay. And 230 microns will be the thickness. Okay. So initially what we do is, initially we wash your car. Okay, full wash we'll do, exterior and interior. And next step is we'll do the paint correction. One or two steps of paint correction, we'll do that. Then we'll thoroughly again we'll wash it with water and we'll wash it with IP, isopropyl alcohol, in order to remove complete dust particles from the car. Each and every corner we'll remove that. Then only we'll start with the application. What we'll do, usually what we does is, we will loosen the bumper, front bumper and tail lamps, we'll remove that because we have to do the tuck-in. So in order to avoid peel off, okay, that we'll be doing, and also door handles we'll be removing, all the four door handles. Okay, so that's what. And each and every panel, single sheet will apply. There's no cut piece. Okay. One single piece for each and every panel, we'll do that. Okay. Okay, so this process usually takes 2.5 days to 3 days. Okay, for each and every steps, we'll update you what we are doing. Perfect. See, whichever area PPF is not applicable, for example, alloy wheels, glasses, plastics, there we'll cover with the graphene coating. Okay, so that you can find the, you will not find difference in the gloss and hydrophobicity. It remains the same wherever the PPF, what we are, we have done the application, as well as the alloy wheels, it remains the same. The same gloss you'll find. Shining, yeah. Okay. And how about the dashboard and the seat covers and all? Dashboard, we'll do the ceramic coating for the dashboard. Okay, in order to clean it, and also it is easy for you to remove the dust particles. Okay, even the if the seat is leather, we'll do the leather ceramic sealant and give. Okay, this is leather. Yes. तो हमने दे दिया गाड़ी को PPF के लिए। तो इनके पास दो तीन टाइप के ऑप्शंस हैं। कंपनी एक तो GHT का है और एक स्टेक का है। तो हमने GHT का 10 इयर्स वाला लिया है, तो प्राइसिंग एंड ऑल वो हम बाद में बताएंगे। तो लेट्स सी कैसा रहता है। एंड वो सामने एक गाड़ी का हो चुका है, उसका मैं आप लोगों को दिखाती हूँ।
डार्लिंग एकदम पीपीएफ करके रेडी है फुल। तो इसके पीपीएफ के एंड हमने क्या क्या करवाया उसके डिटेल्स हम अभी गाड़ी में बैठ के देते हैं। हाँ तो भाई साहब नई वेगम को चिकना करके एकदम है ना लेके आ रहे हैं, अभी रास्ते में ही जा रहे हैं, बस निकले हैं वहाँ से। यस, तो ये पीपीएफ के एक्चुअली काफी सारे ब्रांड्स हैं, तो स्टेक करके जो ब्रांड्स है वो सबसे ज्यादा अच्छी है। और एक इंडियन ब्रांड है गरवाड़े करके, ये हमने किया, ये कोई कोरियन ब्रांड है जीएचटी, ठीक है। तो ये हमने करवाया बैंगलोर में, जो लोग रहते हैं उनको पता होगी, एचएसआर लेआउट में करवाया। डिटेल्स हम दे देंगे कौन सा शोरूम एंड एवरीथिंग। तो ओवरऑल हमने पूरा पीपीएफ कोटिंग नहीं करवाया, रूफ छोड़ के एक्चुअली बाकी सब, रूफ को सेरेमिक करवाया, रूफ को सेरेमिक कोटिंग करवाया और बाकी पूरा बॉडी सब कुछ, बाकी पूरा गाड़ी जो है वो पीपीएफ हुई है, पीपीएफ हुई है, ठीक है। और ये है 230 माइक्रोन्स की और 10 साल की वारंटी, 10 साल की वारंटी, सेल्फ हीलिंग, हाइड्रोफोबिक है ना। यस, और इन लोगों ने विंडशील्ड एंड 4.5 विंडोज एंड सीट्स में भी सिरेमिक कोटिंग की है। हाँ, वो एक दूसरी कोटिंग होती है। हाँ, तो सिरेमिक कोटिंग बाहर वाले प्लास्टिक्स और अलॉयज में हुई है, ये और अंदर एक और कोटिंग, नाम भूल गया मैं, दे देंगे आपको डिटेल्स में, डिटेल्स में। हाँ, वो वाला अलग से हुआ है, कांच के अंदर हुई है और सीट्स में हुई है। वो लोग डैशबोर्ड में भी करते हैं, बट डैशबोर्ड में हमने मना किया क्योंकि वो काफी शाइन क्रिएट करती है। फिर तो आप लोग देखोगे कैसे सामने का थोड़ी देखेगा, डैशबोर्ड दिखेगा रास्ते, क्योंकि हम कैमरा लगाते हैं सामने, तो फिर वो पूरा एकदम रिफ्लेक्शन आ जाएगी। करेक्ट। तो बाकी हमारा सब पूरा इसका पड़ा खर्चा वन के आसपास। हाँ, थोड़ा बहुत बार्गेन कर सकते हो आप, बट हाँ बहुत ज्यादा स्कोप बार्गेनिंग की नहीं होती है। तो मस्त, अभी तक तो हमारा एक्सपीरियंस अच्छा रहा इनके साथ। हार्डली इन्होंने 2 दिन लिया 3 दिन लिया करने में, तो मस्त। अभी देखते हैं कैसे क्या इसका रहता है, थोड़ा सा सेल्फ हीलिंग पीरियड है उसका। यस, उस दिन तक वो धूप लगेगी, गर्मी होगी, उससे थोड़ा सा जो है हाँ, वो थोड़ा सा भरेंगे। बाकी लोग बहुत अच्छे हैं। यस, और आप जब आप लोग मतलब कोई भी आओगे अगर यहाँ पे बनाने के लिए, तो आप बात करोगे आपको समझ में आ जाएगी। राइट, गुड पीपल। और वो लोग फुल जब काम करते हैं तभी भी वीडियो शेयर करते रहते हैं ताकि आप देख पाओ। ऐसा नहीं लगेगा आपको कि तुम आपने अपनी गाड़ी छोड़ गई, हमारे से 4 दिन पुरानी थी, छोड़ के गए। यूजुअली नई गाड़ी में ही करवाते हैं सभी को ये। तो मस्त, अभी बढ़िया एक्सपीरियंस रहा और ये हमें इसमें करवाना ही था, विदाउट फेल करवाना ही था। तो मस्त, तो इस ब्लॉग को हम यहीं पे क्लोज करेंगे। हाँ, बस ये तो इसी का ही ब्लॉग था, ये तो छोटा सा ब्लॉग था एक पीपीएफ वाला, बस बाकी इसके बाद फिर एक्चुअली ड्राइव ब्लॉग स्टार्ट होंगे। तो चलो फिर ब्लॉग को क्लोज करते हैं। आपको ब्लॉग पसंद आए तो लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, अभी तो इसके भी ब्लॉग आएंगे है ना। यस, ब्लॉग देखने के लिए सब्सक्राइब करो। अच्छा, मिलेंगे अगले ब्लॉग में।